अस्सलामुअलैकुम गाइस, आज की वीडियो है अस्थमा पर, जिसकी वजह से दम चढ़ना, सांस का फूलना और खांसी होना। इसका एक घरेलू नुस्खा बताता हूँ, इंशाअल्लाह इस्तेमाल करिए। बहुत जल्द आपको खांसी और दम चढ़ने से राहत मिलेगी। ये जो बीज है, इसे कुंडी के बीज कहते हैं। इसे रोज़ाना 2 मरतबा सुबह नहार पेट और शाम में सोने से पहले इस्तेमाल करें। और इसे किसी भी पत्थर या बकली या सिलबत्ता पर घस के इसका मग़ज़ निकालें, इसका पेस्ट निकालें और रोज़ाना इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह आपके खांसी और दम चढ़ना, सांस का फूलना इससे कम हो जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम।